हर बार खांसी होती है और तुम भी बस सिर्फ पी लेते हो, तो ये वीडियो सिर्फ तुम्हारे लिए है। देखो, वेट कफ और ड्राई कफ दोनों ही अलग चीजें हैं। ड्राई कफ में थ्रोट में खुजली होती है, लेकिन म्यूकस कभी बाहर निकलता नहीं। इसलिए ड्राई कफ में हमेशा पोरकोडीन या डेक्स्ट्रोमेथोर्फिन वाली सिरप दी जाती है। लेकिन अगर म्यूकस निकल रहा है, मतलब वेट कफ है, तो आपको चाहिए क्वाइनफेंसिन, एम्ब्रोक्सोल या ब्रोमैक्सिन। गलत सिरप लोगे तो खांसी जाने के बजाय चिपक जाएगी। अब बताओ, क्या तुम जानना चाहोगे कफ सिरप से नींद क्यों आती है? अगर हाँ तो कमेंट में यस जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, वरना नेक्स्ट वीडियो मिस हो जाएगी।